मैं निह कामिन जो अरुणाचल प्रदेश विधानसभा के लिए सदस्य निर्वाचित हुआ हूँ, ईश्वर की शपथ लेता हूँ कि मैं विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सद्भावना और निष्ठा रहूँगा। भारत के प्रभुता संगति की मर्यादा की रक्षा करूँगा और जिस पद को मैं ग्रहण करने वाला हूँ उसके कर्तव्यों का अद्भुतपूर्वक निर्वहन करूँगा। Kamlung Morsang, Honorable Members, Mio Assembly Constituency.